ये तो आप जानते ही होंगे कि जब एक फाइटर प्लेन में इमरजेंसी होती है तो पायलट सीट इजेक्शन सिस्टम की हेल्प से अपनी जान बचा लेता है, लेकिन हेलीकॉप्टर उड़ाने वाले पायलट्स को ये इजेक्शन सिस्टम नहीं दिया जाता, क्योंकि प्लेन की तरह हेलीकॉप्टर में सीट इजेक्ट करने पर वो ब्लेड से टकरा सकती है। और इसीलिए रशियन ने इस कैमोव K-50 हेलीकॉप्टर को डिजाइन किया है, जिसमें इमरजेंसी के दौरान जब पायलट पहले बटन को दबाएगा तो ऊपर घूमती ब्लेड्स हेलीकॉप्टर से अलग हो जाएगी। फिर जब वो दूसरा बटन दबाएगा तो सीट इजेक्ट हो जाएगी और पायलट बच जाएगा।